एक स्मार्ट हाउसवाइफ जो होती है ना, वो घर की सफाई का इंतज़ार नहीं करती, वो दिन में 2 या 3 छोटे रीसेट करती है। जैसे कि ब्रेकफ़ास्ट के बाद किचन रीसेट कर लेना, दोपहर में अगर टाइम मिले तो लिविंग रूम को रीसेट कर देना, रात को सोने से पहले भी 10 मिनट का फाइनल रीसेट कर लेना, ताकि अगले दिन उठने से पहले ना कुछ आपके लिए आसानी हो जाए। तो कैसे हमने अपने घर को मैनेज करना है, बच्चों को साथ लेकर जाना है, पूरे घर की ज़िम्मेदारियाँ कैसे सँभालनी है, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस व्लॉग का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे इंशाल्लाह ताला। और बस उस दिन तो खैर आलू के पराठे सही से नहीं बने थे, तो मैंने सोचा कि आज नाश्ते में जो है ना, सबके लिए आलू के पराठे दोबारा से मज़ेदार से बनाती हूँ। और बस यहाँ पे नाश्ते का टाइम हो गया था। अच्छा, हम होम मेकर ने ना अपने घर के कामों में अपने आप को ना इतना मसरूफ़ कर दिया, हमें लगता है कि हमारी सिर्फ़ और सिर्फ यही ज़िंदगी है। सुबह उठो, नाश्ता बनाओ, बच्चे हैंडल करो, उनके ए टू ज़ी काम, घर को देखना, कपड़े ऑर्गेनाइज़ करके रखना, रात को सोने से पहले भी सारी चीज़ें रीसेट कर लेना। तो ये कोई बुराई नहीं है। अगर आप इन चीज़ों को बर्डन समझेंगे तो वो बर्डन ही बन जाएँगे और आपको स्ट्रेस में लेकर आएँगे, आप बीमार रहेंगी। अगर आप एक पॉज़िटिव वे में ना घर को मैनेज करने के तरीके सीखेंगी ना, तो आपकी ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी। घर जो होता है ना, एक टीम होता है। याद रखिए हमेशा, एक इंसान का काम नहीं है कि घर को, पूरे घर को ना खुद ही मैनेज करे और साफ़ करे। हर काम करना आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। हाँ, अगर आपके पास सोर्स ऑफ पर्सन ऐसा नहीं है कि वो आपकी हेल्प कर सके और बच्चे भी छोटे हैं, तो इस तरह से क्या करें कि ना मैनेजमेंट करना सीखें, ताकि ना सुबह जैसे ही हम उठते हैं ना, तो वो फर्स्ट टाइम जो होता है ना, दिमाग काफ़ी एक्टिव होता है और हमारे अंदर भी काफ़ी एनर्जी होती है। तो कोशिश क्या करें, मोटे-मोटे काम ना उसी दौरान ही कर लिया करें, ताकि ना दोपहर के वक़्त जो होता है ना, हल्का-फुल्का काम कर लिया, कोई डस्टिंग वगैरह है, कुछ भी है, हल्का-फुल्का कपड़े ऑर्गेनाइज़ करने हैं, तो उस वक़्त कर लिया, ताकि हमारी जो एनर्जी है ना, दोपहर का वक़्त वेस्ट ना हो और हमें थकावट ना हो जाए। और बच्चे भी हमारे, हम बीमार हो जाएँगे तो बच्चे कैसे पलेंगे? तो ये काफ़ी एक इम्पोर्टेंट एलिमेंट है जो हमें अडॉप्ट करना चाहिए। अपने आप को ना इंसान समझना चाहिए, मशीन नहीं समझना चाहिए कि 24 घंटे बस घर को देखना है। अपने आप को भी देखना है, भाई हम भी इंसान हैं, हम हमारी भी कोई ज़िंदगी है। तो इस तरह से ना किया करें। और घर के कामों में ना स्पीड से ज़्यादा ना कंसिस्टेंसी हमारी ज़रूरी होनी चाहिए। अक्सर ख़वातीन जो होती हैं ना, बस ये समझ लेती हैं और इन कामों में ना जल्दी-जल्दी कामों के दौरान हमें गुस्सा भी आ जाता है और थकन भी ज़्यादा हो जाती है। तो कोशिश किया करें कि जैसे हमने अगर किचन की डीप क्लीनिंग किया ना, जैसे आज मैंने वैसे फ्रिज की सफाई की थी ना, तो आप लोग उस दिन फिर लॉन्ड्री साथ ही साथ ना लगा लें। कुछ मोटे-मोटे काम एक ही दिन ना किया करें। मोटे कामों के साथ छोटे-छोटे कामों को साथ रख लिया, ताकि आपके ऊपर आसानी आ जाए। इस तरह से क्या होगा कि हमारा माइंड भी पॉजिटिव रहेगा, बच्चों पर गुस्सा भी नहीं आएगा, घर का माहौल भी अच्छा रहेगा। और आज जो है खाने में साथ ही साथ मैं गोभी भी बना रही थी। मैंने मटन में ना बेसिक चीज़ें डाल दी थी और उसको रख दिया था चूल्हे पे, ताकि गोश्त जो है कुछ ना कुछ गलता रहे। और यहाँ पे मैंने गोभी की कटिंग कर ली थी। अच्छा, काम कैसे आपने ना शॉर्टकट करना है। अब मैं किचन में थी ना, तो मैंने सोचा कि अभी किचन में ही रहती हूँ, ताकि ना सालन को भी देखती रहूँगी कुछ, ताकि जल ना जाए। और माइक्रोवेव काफ़ी दिनों से सफाई नहीं हुई थी, तो मैंने सोचा इसकी भी डीप क्लीनिंग कर लेती हूँ। और इस तरह से सालन पे भी नज़र रहेगी और काम भी जो है ना हमारे घर का होता रहेगा। इस तरीके से ना बड़ी आसानी हो जाती है। अगर आप एक ही जगह पर रह के ना अपनी पूरी अटेंशन के साथ काम डिवाइड करें एक ही जगह पर रह के, तो बड़ी आसानी हो जाती है। और बस ये काफ़ी अच्छे से साफ़ नहीं हुआ था, तो मैंने सोचा इसकी भी डिटेल क्लीनिंग कर लेती हूँ। और इस दौरान जो है फिर गोश्त भी गल गया था, गोभी भी मैंने बीच में ही डाल दी थी गलाने के लिए। और यहाँ पर बुनाई के टाइम ना मैंने अदरक साथ मिर्ची ले ली थी 5-6, और ब्लैक पेपर लाजमी डालते हैं। ये ट्रिक काफ़ी अच्छी है अम्मी की। इस तरह से ना आपको बिल्कुल भी बदहज़मी नहीं होती। काफ़ी लोगों को ना गोभी खाने के बाद हो जाती है, तो इस तरह से ना आपको कभी भी रिएक्शन नहीं करेगी गोभी। और बस यहाँ पे फिर भुनाई का वक्त आ गया था और मैंने ना ऑयल डाल के और ये चीज़ें डाल के ना भुनाई कर ली थी। और साथ ही साथ किचन की भी डीप क्लीनिंग हो रही थी और सालन भी बन गया था। काफ़ी अच्छी एक ट्रिक है। अगर आप किचन में रह के ना किचन के कामों में हाथ डाल देना किचन में, तो आपके काम भी आसानी से हो जाते हैं और खाना भी बन जाता है। इस तरह से ना बड़ी आसानी हो जाती है हमें। और यहाँ पर जो है घी वाला न्यू बर्तन आ गया था। पहले वाला जो छोटा था ना, वो लीक हो गया था। एल्फ़ी डालते तो थे, पर वो ना काफ़ी सारी शेल्फ़ जो किचन का काउंटर होता है ना, ख़राब कर देता था। तो ये वाला काफ़ी बड़ा था, तो बस अम्मी ने सोचा कि थोड़ा-सा चेंज कर लेते, न्यू ले लेते। काफ़ी अच्छा सा, क्यूट सा था, हैंडी सा। मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने सोचा कि मैं भी अपने किचन के लिए यही वाला ले लूँ। ये वाला काफ़ी बड़ा हो जाता है ना, तो मुश्किल हो जाती है उठाने में। तो 1 केजी जितना घी काफ़ी इनफ़ है आप लोगों के लिए। तो बस मैंने भी सोचा कि मैं भी मँगवा लूँगी बाद में। और बस फिर मैंने जो घी जो है ना इसके अंदर ट्रांसफ़र कर दिया था, कि बाद में ना फिर जो काम होता है ना कर लिया करूँ साथ ही साथ। और बस साथ ही साथ जो है मैंने फिर दूसरे वाले को वॉश भी कर दिया था, कि जो काम निपटता है ना किचन में वो निपटा लूँ। और अम्मी जो है ना आज शॉपिंग पर गई थी। मैंने भी काफ़ी सारी चीज़ें मंगवाई थी अम्मी से।
और वो मैं आपके साथ शेयर भी करूँगी, दिखाऊँगी। अब मैं ये सोच रही थी कि मैंने इतनी सारी चीज़ें मंगवा तो ली हैं, लेकिन मैं इन चीज़ों को पिंडी कैसे लेकर जाऊँगी, ये भी एक महाज़ होता है। एक लड़की जो होती है ना, कुछ आती है अपने मायके और लेकर कुछ और जाती है। तो बस यहाँ पे चाय का वक्त हो गया था, चाय भी बना ली थी मैंने। और चाय पीने के बाद जो है ना, मेरा चिकन मंचूरियन खाने का दिल कर रहा था शाम को। और कुछ कम चीज़ें पड़ी थी घर में, मैंने सोचा कि जो जो मिलता है ना बस बना लेती हूँ, दिल कर रहा था। और बस चिकन को जो है मैंने पहले बोनलेस बना लिया था, और मैंने सोया सॉस, चिली सॉस और सिरका डाल दिया था थोड़ा, और ब्लैक पेपर भी डाल दिया था। अच्छा, मेरा बेटा यहाँ पे पेपरिका पाउडर लेकर खड़ा था, तो मैंने उसे ले लिया। मैंने सोचा ये भी ऐड कर लेते साथ ही। और बस यहाँ पे मैं ना एग का इंतज़ार कर रही थी, तो मैंने सोचा कि जब तक एग आता है तो मैं जो है जब तक वेजिटेबल्स कट कर लेती हूँ। मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही शिमला मिर्च थी, तो मैंने सोचा कोई नहीं, चला लेती हूँ काम, क्योंकि आपका जब दिल करे ना फिर आप ना बहाने नहीं देखते। और बस यहाँ पे फिर मैंने शिमला मिर्च और एक प्याज ले लिया था और इनकी कटिंग कर ली थी, जब तक मेरा भाई एग लेकर आ गया था नमाज़ पढ़ने के बाद। तो बस फिर मैंने जो है ना आधा अंडा डाल दिया था, क्योंकि क्वांटिटी काफ़ी कम थी, और उसके साथ ही जो है ना कॉर्नफ्लावर डाल दिया था, इनको फ्राई कर दिया था। अच्छा, जैसे आपको पता है कि हमारे दिन का आगाज़ भी किचन से ही शुरू होता है और किचन में ही जाके ख़त्म होता है, तो इस दौरान मैं मम्मी से भी डिस्कशन कर लेती हूँ, या अपने घर होना तो वहाँ पे खुद ही सोच लेती हूँ कि कल किस तरह से मोटे मोटे काम करने हैं। तो इस तरह से ना आपको काफ़ी आसानी हो जाती है। अगर मसाले रिफ़िल करने वाले आपके रहते हैं, वो कर लिया करें, तो बहुत आसानी हो जाती है। तो आप यहाँ पे मुझे टाइम मिल गया था और मैं सोच रही थी कि मैं बना लेती हूँ, तो मैंने अपने लिए भी बना लिया, अपने लिए एफ़र्ट की, थोड़े बनाए। मैंने सोचा कि कुछ नहीं पड़ा, कोई बात नहीं, जो जो मुझे मिला मैंने बना लिया। दिल कर रहा है तो करें, अपने लिए भी इस तरह से टाइम निकाला करें। अगर आपका दिल कर रहा है अपने हाथों का टेस्ट खाने का, तो खाएं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस कोई अगला बंदा फरमाइश करे तो ही बनाए, नहीं, आप भी इंसान हैं, आपका भी दिल करता है। तो इस तरह से ना छोटी छोटी अगर आप चीज़ें को ना डिवाइड करेंगे, गोल बना के काम करेंगे, मैनेज करना सीखेंगे, इस तरह से आप अपने आप को टाइम देंगे ना, तो आपका दिमाग जो है ना काफ़ी फ्रेश रहेगा। आप बहुत अच्छे तरीके से ना अपने घर को एडजस्ट करेंगी, संभालेंगी। तो इस तरीके से ना बहुत अच्छा मैं मैनेज करना अल्हम्दुलिल्लाह से सीख गई हूँ। आप लोग भी कमेंट्स में बताया करें कि आप भी किस तरीके से आप अपने काम को मैनेज करते हैं, कोई अच्छी सी छोटी हैबिट, शॉर्टकट, तो मैं ज़रूर फॉलो करूँगी। और यहाँ पे बातों बातों में मैंने सॉस बना ली थी। मैंने सबसे पहले लहसुन अदरक को फ्राई कर लिया था, उसके बाद जो मैंने वेजिटेबल्स को भी साथ ही फ्राई कर लिया था, और सॉसेज में चिली सॉस और सोया सॉस डाल दी थी और ब्लैक पेपर डाल दिया था। और थोड़ी देर के बाद ना 3 टमाटर ले लिए थे, उनकी प्यूरी बना के ना मैंने वो डाल दी थी, उनको अच्छे से फ्राई कर लिया था और चिकन भी साथ ही ऐड कर ली थी। और ना मैंने टमाटर की ना लाजमी भुनाई करती हूँ, मुझे पसंद है, अगर भुनाई करके ना डालो ना तो अच्छा टेस्ट आता है। और बस फिर मैंने थोड़ा सा पानी डाल के ना कॉर्नफ्लोर डाल दिया था कि थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। और बस यहाँ पे मेरे मंचूरियन रेडी हो गए थे, और मैंने बस साथ ही साथ फ्राइड राइस भी बना लिए थे। मेरे पास सिर्फ एक अंडा पड़ा था, और मैंने कुछ सॉसेस डाल दी थी, चिली सॉस और सोया सॉस, थोड़ा सा ज़ीरा, और चावलों को बॉईल कर लिया था। और बस ये मेरे फ्राइड राइस भी तैयार हो गए थे, काफ़ी अच्छे बन गए थे माशाल्लाह से। चिकन मंचूरियन तो काफ़ी अच्छे बन गए थे, वो अगर आप उबले हुए चावलों के साथ भी खा लें तो काफ़ी अच्छे लगते हैं खाने में। तो बस ये आज की रूटीन थी, और आज के कुछ क्लिप्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। अब यहाँ पर जो अपने व्लॉग का अख्ताम करती हूँ। एक तो मेरे बच्चे भी उठ गए हैं, और बस वीडियो भी ख़त्म होने वाली है, और मेरा भांजा भी आया हुआ था, तो उसने जो अपने लिए पास्ता मंगवा लिया था, और मैंने उसके साथ कुछ एंजॉय कर लिया था, कुछ अच्छी सी मूवी देख ली थी हमने और साथ बस में। कल मिलेंगे इंशाल्लाह ताला, तब तक के लिए हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।